हाय वेलकम बैक टू एक्सोटिक पेट एसोसिएशन। माय नेम इज ईशान। दोस्तों मेरे चैनल पे कुछ गिवे चले जर्मन शेफर्ड का और कल्चर स्पीच का, उसको पार्टिसिपेट करने के लिए अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और गिवर्स का वीडियो का लिंक आपको आई बटन में नहीं टाइम्स के मिल जाएगा। और दोस्तों अभी आप लोग ये जो लैब्राडोर पपीज़ का वीडियो दिख रही है, ये अवेलेबल है एट अमृतसर पंजाब में, और काफ़ी अच्छे क्वालिटी में है, हेल्दी क्वालिटी में है और बहुत ही अच्छा कलर का पपीज़ है। सो इफ़ एनीबॉडी रिक्वायर्ड देन सेल समवेयर ऑन स्क्रीन, उस पर के डिटेल्स वगैरह ले सकते हैं। ये पंजाब के साथ साथ जो लोकेशंस थोड़ा पंजाब के बाहर है फिर भी आसपास में है, वहाँ तक भी डिलीवरी हो जाएगा। और किसी को अगर क्वालिटी वगैरह चेक करना है तो वीडियो कॉल करके भी पपी का हेल्थ वगैरह चेक कर सकते हैं और उसके बाद ही आप ट्रांजैक्शन वगैरह जो करना है करें।